यकीन के साथ कि जो मेहनत की जा रही है उसको रायगा न जाने दीजिए जमाना, फिर बरसों के बाद आपको यह मोहलत देगा कि आप इस तरह से मुख्तलिफ ख्यालात को एकजा होते हुए पाएंगे। हमारे सामने इस वक्त न फकत मजहब इमामिया के तफासीर हैं बल्कि आलम इस्लाम के जितने मुफस्सरीन हैं उनकी तफसीरों पर नजर गायर है, और इस एतबार से बोलते वक्त दिल मुतमईन रहता है कि जो कुछ अर्ज किया जा रहा है यकीनन वो किसी फिरके के मोतकदात के खिलाफ नहीं है। ये और बात है कि उनकी फिक्र उनको वहां तक न ले जा सकी हो जहां तक आप पहुंच रहे हो, और बहुत मुमकिन है कि जमाना गुनागुन तरक्कियों के बाद दिलाकर फिक्र इंसान को उसी मंजिल तक पहुंचा देगा जिस मंजिल तक आप पहुंच रहे हैं। नारे सल्लल्लाहुल बयान अमीरुल मोमिनीन उफे में दे रहे हैं, शाह फरमाते हैं अनस्सिरातुल मुस्तकीम अनन्नबौल अजीम अनदीनुल कलीम सिरात मुस्तकीम मैं, नबाए अजीम मैं, दीन कवीम मैं। हमारी फिक्र ने हमको यहां तक पहुंचाया, जमाना अभी शायद यहां तक पहुंच न सका मगर मुसलसल तरक्कियों के बाद और तअक्कुलात के बाद दुनिया को इसी नतीजे पर पहुंचना पड़ेगा कि सिरात किसी एक मादी पुल का नाम नहीं है, एक मादी पुल का नाम नहीं है जो मिट्टी चूने गारे पत्थर से बना हुआ हो, बल्कि पुराने मजीद की इस्तेलाह में सिरात नाम है उस तवाज़ुन हकीकी का, जहां न इस तरफ रुझान हो न उस तरफ हो बल्कि रुक हयात हक की तरफ किए हुए कोई आगे बढ़ रहा हो अलम बना हुआ ताकि उसको देख देख कर खिलकत पीछे इरशाद फरमाया कि रास्ता मुस्तकीम तो है मगर उसकी मादियत को ये कहकर हटाया कि सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपनी नेमतों को नाजिल किया, तो रास्ते पर नजर जाएगी या उन पे नजर जाएगी जिन पर नेमतें ना, वहां बहस किसी इंसानियत उज़्मा से है किसी मादी पुल से नहीं, किसी मादी जसर से नहीं है कि जिसको आप समझ रहे हैं। हम कयामत में सिरात के कायल हैं, हमको एतकाद रखना चाहिए कि इस सिरात पर से गुजरना है, मगर कभी बहस आपको जब उस मकाम पर पहुंचाएगी तो आप समझेंगे कि सिरात मुस्तकीम जिस पर गुफ्तगू सूरह हम्द में है या सिरात मुस्तकीम जिस पर गुफ्तगू सूरह यासीन में है या सिरात मुस्तकीम जिस पर 27 मकामात पर कुरान ने गुफ्तगू की है, ये और है
اور وہ صراط اور ہے جس پر عقیدے کا حکم ہے کہ جہاں سے برق کی طرح مومن گزرے گا اور کافر ہر قدم پر تڑپ کے نیچے جہنم میں گرے گا، وہ اور صراط ہے. کبھی زندگی نے موقع دیا تو شاید ہم وہاں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، اس لیے کہ اہم ترین مسائل میں سے ہمارے ایک مسئلہ قیامت کا ہے، جس پر مسلسل تقریریں کر چکا ہوں. بصورت آج آپ اسی سلسلے سے کچھ سمجھنے کی کوشش کیجئے. پانچویں تقریر ہے، ہم کو آگے بڑھنا ہے. سورہ کی 83 آیتیں ہیں، وقت کم ہے. ایسا نہ ہو کہ فکر کے اعتبار سے کہیں تشنگی رہ جائے اور آپ یہ کہیں کہ اس آیت کو پوری طرح سے بیان نہیں کیا، اس لیے اپنی مجبوریوں کے اعتبار سے آگے بڑھنا چاہتا ہوں. ورنہ صراط مستقیم اس انسانیت عظمیٰ کا نام ہے کہ میری آپ کی دنیا کی زندگی بھی ختم ہو جائے تو میں صراط مستقیم سے آگے نہیں بڑھوں. اب اس منزل پر پہنچ کر آئیے بہت ہی غور و خوص کے ساتھ اس لفظ سے آگے بڑھیں، مگر شرط یہ ہے کہ سیری تو ہو جائے آپ کو. صراط مستقیم کے سمجھنے میں آپ یہ تصور کر لیں کہ ہاں یقیناً اب دل سیر ہو گیا. ارشاد ہوا یمشی، دیکھو کیا وہ شخص جو اس طرح سے چل رہا ہو، جو اس طرح سے چل رہا ہو کہ سر کے بھل آگے بڑھے، علی وجہ ہی اہدا، ام من یمشی سویاً علی صراط مستقیم، یا وہ شخص جو سیدھے راست جا رہا ہو صراط مستقیم پر، کیا یہ دونوں برابر ہو جائیں گے؟ سر کے بھل چلنے والا اور سیدھے چلنے والا، کیا یہ دونوں برابر ہوں گے؟ کبھی تنہائی میں اس اصطلاح پہ غور کیجئے کہ یہ صراط مستقیم پر سر کے بل چلنے سے کیا مراد ہے؟ یہ کیا بات ہے کہ کس الٹی چال پر گفتگو کی جا رہی ہے؟ یہ کس چال کو اختیار کیے ہوئے ہے؟ اَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ اَهْدَى، کیا وہ شخص جو سر کے بھل جا رہا ہو وہ ہدایت یافتہ ہے، یا وہ شخص جو سیدھی راہ چل رہا ہو صراط مستقیم پر وہ ہدایت یافتہ ہے؟ پہلا سوال. دوسرا سوال، ضرب اللہ مثلا رجلین، اللہ نے دو آدمیوں کی مثال دی. احدہما ابکم، ان میں سے ایک گونگا ہے. لا یقدر علی شیء، کسی بات پہ قدرت ہی نہیں رکھتا. ہوا کل علی مولاہ، اپنے مالک پہ بوجھ بنا ہوا ہے. اینما یوجہ لا یاتی بخیر، کہیں بھی اس کو بھیجو نیکی سے واپس ہی نہیں آتا. ایک ایسا شخص بھی ہے جو گونگا ہے، مالک پہ بار بنا ہوا ہے، کسی مقام پر اس کو بھجوایا جائے تو خیر و عافیت سے واپس نہیں ہوتا. آیت کو آپ سن رہے ہیں؟ ایک مطلب سنیے. ضرب اللہ مثلا رجلین احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وہو کل علی مولاہ،
अन्नमा युवज्जेहू लायाते बखैरिन, हल यस्तवी हुआ क्या ऐसा शख्स बराबर है उस शख्स के, मन यामुरु बिल आदल व हुवा अला सिरातिन मुस्तकीम, क्या ऐसा शख्स उस शख्स के बराबर हो जो आदल का हुक्म दे और सिरात मुस्तकीम पर हो। कुछ बातें समझ में आ रही हैं कि जो आदल का हुक्म दे और सिरात मुस्तकीम पर हो उसकी जिद वो इंसान है जो गूंगा हो, अपने मालिक पर बार हो, जहां जाए नेकी की खबर ही न लाए। दूसरा सवाल कुरान मजीद पूछ रहा है कि कुछ समझो कि सिरात मुस्तकीम पर चलने के लिए किन सिफात की जरूरत है और किन अज़दाद के इंसान आपको मिलते हैं और किन अज़दाद के इंसान से आपको दो चार होना पड़ता है। तीसरा सवाल इरशाद हुआ, अफलम यदब्बरुल कौल, ये सूरह मोमिनून, मगर गौर से इस आयत को सुनिए, अफलम यदब्बरुल कौल, क्या हो गया ये कौल में तदब्बुर नहीं करते, अफलम यदब्बरुल कौल, क्या हुआ ये कौल में तदब्बुर नहीं करते, अव्वलीन, क्या उनके पास कोई ऐसी चीज आई है जो उनके बाप दादा के पास ना आई हो, कोई ऐसा पैगाम उनके पास आया है जो उनके आबाए अव्वलीन के पास ना आया हो, अमलम यारेफू रसूल हम, क्या उन्होंने अपने रसूल को नहीं पहचाना, अम यकूलून बही जिन्नतोन, क्या ये इसको दीवाना ही कहते रहेंगे, बल जाहुम बिल हक व अक्सरहुम लिल हक कारहून, अरे रसूल तो वो है जो हक को लेकर आया मगर क्या करे कि अक्सरियत को हक से कराहा, बल जाहुम बिल हक व अक्सरहुम लिल हक कारहून, वो तो हक को लेकर आया अक्सरियत को हक से कराहत है, अम तसअलहुम खर्जन व खराज रब्बिका खैरुन व हुवा खैरुर राज़िकीन, रसूल क्या तुमने सिरात मुस्तकीम की हिदायत करके इनसे रुपया मांगा था, नहीं, अल्लाह ने जो रिस्क दिया है बेहतर है, वही बेहतरीन रिस्क देने वाला है, इन्नका लतदउहुम इला सिरातिम मुस्तकीम, तुम तो मुसलसल उनको सिरात मुस्तकीम की तरफ बुला रहे हो, तुम क्या खर्च मांगोगे, तुम क्या रुपया मांगोगे, ये तो तुम्हारी हिदायत से इस्तेफादा भी करना चाहते हैं, खुद तुम्हारा माल भी खाना चाहते हैं, तुम इनका माल क्या चाहोगे, तुम्हारे माल पर इनकी नजर है, बल नकमू अन अगनाहुमुल्लाहु व रसूलहू, ये जो बदला ले रहे हैं तुमसे ये इसी बात पे कि अल्लाह ने और उसके रसूल ने इनको दौलतमंद बना दिया है, इनको मोटा कर दिया है गनीमत का माल दिला दिला के, बल अगनाहुमुल्लाहु व रसूलहू, अल्लाह ने और उसके रसूल ने इनको गनी कर दिया, अरब की तारीख देखो कि इनका माजी क्या था, मगर अल्लाह ने और रसूल ने दौलतमंद बनाया तो उसका बदला ले रहे हैं, तुम क्या इनसे कर्ज मांगोगे, ये तो तुम्हारा माल खाएंगे। और इसी मकाम पर शायद आपको मैंने एक शेर सुनाया था, हाफिजे में महफूज कीजिए, गुज़िश्ता साल पढ़ा था, ये हमारे सदर सुदूर जिया यार जंग का शेर है, आए जिया बावर नमी आयत जरूर एतकार, हक जहरा कुर्बन व दीने पैगंबर दाश्तन, हक जहरा कुर्बन व दीने पैगंबर दाश्तन, आए जिया बावर नमी आयत जरूर एतकार,
حق زہرہ خردان دین پیغمبر داشتن، تم کیا ان سے مانگو گے، ان کی نظر تو تمہارے قرض پر ہے. انک لتدعوہم الی صراط مستقیم ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ عن الصراط ناکبون. وہی سلسلہ، وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ اس پل سے گر جانے والے ہیں، وہ اس صراط سے گر جانے والے ہیں. صراط مستقیم میں اور صراط میں قرآن نے فرق کیا ہے. تو اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ پیغمبر ہدایت کرتا ہے صراط مستقیم کی طرف. انک لتدعوہم الی صراط مستقیم، تم ان کو دعوت دے رہے ہو صراط مستقیم کی طرف. انک لتہدی الی صراط مستقیم، تم ان کو ہدایت کر رہے ہو صراط مستقیم کی طرف. انک علی صراط مستقیم، تم خود کھڑے ہوئے ہو صراط مستقیم پر. بڑا اہتمام ہے پیغمبر، بڑا اہتمام ہے. تم کو بھیج کر ہم نے اپنا حق ابلاغ ادا کر دیا، ہم نے ارسال و ترسیل کے خاتمے پر، ہم نے ارسال رسل کے اختتام پر تم کو بھیج کر نظارت کو ختم کر دیا. ڈرانے والے بہت سے آئے، مبشرینا و منذرینا لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. ہم نے بھیجے رسول، بشارت دینے والے، ڈرانے والے، مگر اے رسول سب سے آخر میں تو آیا اور اس شان سے آیا. انما انت منذر ولکل قوم ہاد، تو ایک ہی ہے ڈرانے والا اور ہر قوم کے لیے ہدایت کرنے والا تو ہے. نظارت تیرا حق ہے، صراط مستقیم پر تو کھڑا ہوا ہے، ڈرا رہا ہے نوع انسانی کو کہ دیکھو وہ بیٹھا ہوا ہے، دیکھو اپنے آپ کو اس سے بچاؤ، کہیں اس کے چنگل میں نہ آ جاؤ، کہیں اس کے پنجے میں اسیر نہ ہو جاؤ. ڈرایا تم نے، اے حبیب ڈراتا وہ ہے جو خود بچتا ہے، ڈراتا وہ ہے جو خود بچا ہوا رہتا ہے. وہ ڈرا نہیں سکتا جو خود پھنسا ہوا ہے، وہ ڈرا نہیں سکتا جو مبتلا ہو. اس لیے تنزیل العزیز الرحیم، یہ عزیز رحیم سے نازل کی ہوئی وحی کو لے کر تم ڈرا رہے ہو. لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون، تاکہ تم اس قوم کو ڈراؤ، اس قوم کو ڈراؤ. علماء عامہ نے تفسیر کی کہ اس طرح سے کہ ان کے آبا و اجداد کو نہیں ڈرایا گیا تھا، مگر معصومین نے اس مقام پہ تشریح کی کہ یہ ما میم الف مائے نافیہ نہیں ہے، مائے موصولہ ہے. تم اس طرح سے ڈراؤ جس طرح سے ان کے باپ دادا کو ڈرایا گیا، یا تم جس طرح سے ڈرا رہے ہو اس طرح سے ان کے باپ دادا کو نہیں ڈرایا گیا بلکہ کسی اور طرح سے ڈرایا گیا، تم اپنا حق ادا کر رہے ہو. یہ دونوں تفسیریں ہمارے پاس موجود ہیں کہ یہ ماں مائے موصولہ ہے، مائے نافیہ نہیں ہے. اس کو صاحب مجموع البیان نے بھی لکھا، صاحب نور الثقلین نے بھی لکھا کہ تم ڈراؤ اس قوم کو کہ جس قوم کے آبا و اجداد کو ڈرایا گیا تھا. ڈرانا تمہارا حق ہے، ڈرانا تمہارا حق ہے. اور یاد رکھو نظارت آسان کام نہیں، نظارت آسان کام نہیں. سورہ برات کی آیتیں جو بھیجی جا رہی تھیں وہ نظارت تھی، ہدایت نہیں. وہ نظارت ہے، سورہ برات کی آیتیں جو بھیجی جا رہی تھیں وہ ڈرانے والی آیتیں تھیں. خبردار،
कोई आने वाले साल मुशरिक हज न करे, खबरदार कोई मुशरिक खाने काबा के करीब न आए, खबरदार कोई उरिया तवाफ न करे, खबरदार अब हम सारे मुआहदात तोड़ रहे हैं। ये नजारत है, नजारत वही कर सकता है जिसके दामन पर कोई दाग और कोई पलट के ये न कहे, कोई पलट के ये न कहे कि ये बातें तो खुद तुम में मौजूद हैं। नहीं ये नहीं, मैं इससे पहले एक महफिल में कह चुका हूँ कि कोई ये भी न कह सके कि तुम हमको डरा रहे हो कि उरिया तवाफ न करो, तुम्हारे बाप ने तवाफ किया था, तुम्हारे दादा ने तवाफ किया था, तुम्हारे परदादा ने तवाफ किया था, तुम हमसे कह रहे हो कि मुशरिक ना काले काबा के पास, तुम्हारे बाप क्यों आते थे, तुम्हारे दादा क्यों आते थे? अरे मुशरिक जान रहे थे कि इनके बाप दादा मुशरिक नहीं। इनके दामन को थाम लेना कौन सी बड़ी बात थी? हजारों के मजमे में अकेला नजीर खड़ा हुआ, अकेला डराने तुम्हारे परदादा ने तवाफ किया था, तुम हमसे कह रहे हो कि मुशरिक ना काले काबा के पास, तुम्हारे बाप क्यों आते थे, तुम्हारे दादा क्यों आते थे? अरे मुशरिक जान रहे थे कि इनके बाप दादा मुशरिक नहीं। इनके दामन को थाम लेना कौन सी बड़ी बात थी? हजारों के मजमे में अकेला नजीर खड़ा हुआ, अकेला डराने वाला खड़ा हुआ। अमीन कहते हैं मजमे के गुस्से का ये आलम था जब मैं सूरह बरात की आयतें पढ़ रहा था कि इनका बस चलता तो मुझे ज़िबह कर डालते, मगर मेरा हाथ तलवार के कब्जे पर था और मैं आयतों की तिलावत कर रहा था। मुशरिक जान रहे थे वही तलवार है बदर वाली, और इस तरह से ये बरात की आयतें आखिरी मंजिल पे गई थी। रसूलुल्लाह के इंतकाल से कुछ पहले बरात की आयतें गई थी, तो आपने देखा कि मुशरिक आहिस्ता आहिस्ता ये कहकर चले किसको भेजा है, किसको भेजा है। यही वजह थी कि जाते हुए को रोका, जाते हुए को रोका और पास बैठे हुए को भेजा। जाओ जाओ युवती अंका इल्ला अंता औ फजलुम मिनका, ये अदा नहीं कर सकता इसका हक, या तो तुम अदा कर सकते हो या वो अदा कर सकता है जो तुम में से हो। फजलुम मिनका जो तुम्हारी मिन्नियत में हो, मिन्नूरिन वाहिद हो, सिराते मुस्तकीम पर खड़ा हो तो ऐने सिराते मुस्तकीम, नजारत की मंजिल पर आओ तो ऐने नजीर हो। और इस तरह से वो डराए जो खुद जानता हो कि मुझ में वो खामी नहीं है जिस खामी से डरा रहा हूं। डराता किससे है नजीर? इतनी सी बात पर फिर सूरह यासीन को पढ़ते जाइए। इस सूरह की एक खास खसूसियत यह है कि अगर आप किसी आयत को समझना चाहें पूरा सूरह पढ़ दीजिए, कहीं ना कहीं फिर आपको तफसीर मिलेगी। हमेशा अजीब बात है, 83 आयतों के सूरह में एक आयत की तफसीर दूसरी आयत ने की है। अब आप देखिए डराया किससे? आने वाली आयत अलम आहद इलैकुम या बनी आदम
अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अनेबुदूनी हाजा सिरातुम मुस्तकीम। क्यों ये अहद नहीं किया हमने तुमसे ऐ औलाद आदम कि तुम शैतान की बंदगी न करना, तुमने हमसे वादा किया था। अलम अहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। अनेबुदूनी अनेबुदूनी मेरी इबादत करना, हाजा सिरात मुस्तकीम ये सिरात मुस्तकीम है। तो अब नजीर वो हो जिसने न बचपन में इबादत की हो, न जवानी में इबादत की हो, न कबल बेसत इबादत की हो, न इस्लाम लाने से पहले किसी बुत को या वसन को सजदा किया हो, वही नजीर बन सकता है जो ये कहे कि मेरे दामन पर सिवा खुदा की बंदगी के और कोई चीज पाई नहीं जाती। वही एक नूर है जो मेरे पूरे पैराहन पर पाया जाता है। और यही वो मंजिल थी कि 19वीं रमजान को जख्मी होने के बाद जब जख्मी पेशानी को सहने मस्जिद पर रखा तो ये कहा कि खुदा बंदा कयामत के दिन जब मलाइके मुकर्रमीन की सफें खड़ी हों और अंबियाए मुरसलीन मौजूद हों तो तू गवाही देना कि अली ने तेरी इबादत में कभी कोताही नहीं की। यह है वो मकाम नजारा कि वो बुलाए अल्लाह की तरफ, वो बुलाए अल्लाह की तरफ कि जिसने जिंदगी भर कभी अल्लाह से रूगर्दानी न की हो। और तारीख इस्लाम का यही वो दरख्शां मकाम है कि कुरान ने सिवाय इस घराने के किसी पर नाज नहीं किया। कुरान ने सिवाय इस घराने के किसी पर नाज नहीं किया कि यही वो घराना है जिसने गैर खुदा को दिल में जगह नहीं दी, गैर खुदा को दिल में जगह नहीं दी कि देखो हम डरा रहे हैं, तुमको डरा रहे हैं, तुम्हारे आबाओ अजदाद को डराया गया है। फर्क यही है कि मेरे डराने का तरीका कुछ अलग है, मेरे डराने का तरीका कुछ अलग है, तुम्हारे आबाओ अजदाद को किसी और तरीके से डराया गया है। मैं डराता हूँ तो तंजील पे भी लड़ूंगा, तावील पे भी लड़ूंगा। तुम्हारे आबाओ अजदाद को इस तरह से नहीं डराया गया इसलिए कि अल्लाह ने मुझको खातम बना के भेजा है। जब खातम बनाया है तो मुझे वो मुमिद तो मुआविन भी अता किया है कि जिसकी मदद और एयानत से मैं तंजील और तावील दोनों पर डराऊंगा, दोनों के लिए तुमको आवाज दूंगा कि रहे हक पर आओ। यही वजह है कि अंबियाए मुरसलीन की तारीख में आप बद्रो ओहदो खैबरो हुनैन और खंदक नहीं पाएंगे। ये इसी तारीख में है जहां डराया तो एक नए तरीके से डराया, नए अंदाज से डराया। मेरे पास वक्त कम है और आज मैं एक अहम मसले तक आपको ले जाना चाहता था। काश मेरी सेहत इजाजत दे कि मैं वहां तक पहुंच जाऊं, सिर्फ इतना कहकर मैं इस मंजिल से भी आगे बढ़ जाऊं कि डराया अजीब तरीके से डराया और ये कह के डराया कि दो हालतों से खाली नहीं है। यूं तो तुम ईमान नहीं लाने वाले हो, मैं चीखता रहूं चिल्लाता रहूं तुम ईमान नहीं लाओगे। इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, सिवा मुखलस बंदों के कोई आने वाला नहीं है। मगर मेरी भी जिम्मेदारी है इसलिए मजबूरन हिजरत करके तलवार खींचूंगा, जब तलवार चलेगी
तो दिल में जो कुछ सही आने वाले इधर आएंगे, दिल में जो कुछ सही आने वाले इधर आएंगे, तो नजारत की ये भी एक सूरत रहेगी कि बुलाऊंगा सबको अपनी जिंदगी में इसी तलवार का खौफ बतला कर, और जब मेरी जिंदगी खत्म हो जाएगी तो यही तलवार फिर आने वालों को दुरुस्त कर लेगी कि कौन डर के आया था कौन बहरा। कौन मोहब्बत से आया था और कौन डर के आया था, ये एक शान नजारत, एक शान नजारत है। अब जाए सारी दुनिया जाए उसकी तरफ जाए, लकद हक्कल कौल अला अक्सरहिम फहुम ला युमिनून, उनकी अक्सरियत पर अब मेरा कौल हक साबित हो चुका, उनकी अक्सरियत पर मेरा कौल हक साबित हो चुका, और मेरा कौल हक ये है, लअम लअन जहन्नम, मैं जहन्नम को भर दूंगा जिन्नोइन से अजमाइन, सबको सब सब के सब को डाल दूंगा जहन्नम में, ये मेरा कौल है, मेरा कौल है, ला युबद्दलुल कौलु लदैया, मेरा कौल बदलता नहीं, मैं बंदों पर जालिम नहीं हूं। देखिए आयत का सिलसिला ये है कि ले तुंजरा कौम अम्मा उंजरा बाउम फहुम गाफिलून, लकद हक्कल कौलु अला अक्सरहिम फहुम ला युमिनून, मेरा कौल अब हक हो चुका है, इनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं है। रसूल भेजे, अंबिया भेजे, मैं उस मसले पर आ चुका, मैं एक बात और अर्ज करूं अगर आप महफूज कर सकें, कि मैंने इस मसले को किसी मजलिस में रजविया कॉलोनी के इमामबाड़े में कुछ हद तक बयान करने की कोशिश की थी, मगर ये मुहिम्मात मसाइल में से है कि जहां उलमा के उकूल आज तक हैरान और परेशान है कि मसला क्या है, इसलिए मैं फिर आपके हाफिजे को ताजा कर रहा हूं, ब्रशअप कर रहा हूं, ताकि आप न सिर्फ याद रखें बल्कि हो सके तो समझाने की कोशिश करें। बड़ा अहम मसला है, उनकी अक्सरियत बेईमान है, अक्सर हुम ला युमिन, अक्सर हुम ला याकिलून, उनकी अक्सरियत बेअक्ल है, अक्सर हुमुल काफिरून, उनकी अक्सरियत काफिर, क्यों? इसलिए कि वो पहले से कह रहा है वहां बैठ के कि इन सब को बहकाऊंगा, ला तजिदु अक्सर हुम शाकिरीन, इनकी अक्सरियत को तू शुक्र करने वाला नहीं पाएगा, तू नहीं पाएगा, इनकी अक्सरियत ना शुक्र गुजार है, इनकी अक्सरियत ना शुक्र गुजार है। तो अल्लाह को रंज हुआ, अल्लाह को दुख पहुंचा कि अक्सरियत भटक गई, मेरा दुश्मन ले गया अक्सरियत को, कोई तकलीफ हुई उसको, वो तो कह रहा है मेरी बात तो हक साबित हुई, अक्सरियत बेईमान है, अक्सरियत बेईमान है, मेरी बात तो हक साबित हुई है। सूरह यासीन को रोज पढ़ने वाले इस आयत पे रुक तो जाए कभी, अक्सर हुम ला युमिनून, इनकी अक्सरियत ईमानदार नहीं, क्यों? इसलिए कि उसने वह दावा किया था, ला तजिदु तू नहीं पाएगा, ऐसा बहकाऊंगा, ला तजिदु अक्सर हुम शाकिरीन, तो मालिक ने कोई जवाब दिया? मालिक ने कोई उससे लड़ाई की? मालिक ने उसको कोई धमकी दी?
और कहा कि नहीं अक्सरियत शुक्रगुजार होगी। नहीं, उसने कहा अक्सरियत शुक्रगुजार नहीं होगी, तो मालिक ने कहा कलील मिन इबादी शुक्र, बहुत कम बंदे मेरे शुक्रगुजार। ये कैसी बातें हैं, शैतान मुसलसल गलबा पा रहा है अपनी फिक्र में, अपने विस्तार में, अपने अफकार में, और जाते वाजिब है कि मुसलसल उसकी कही हुई बातों की तस्दीक किए जा रही है। वो कहता है अक्सरियत शुक्रगुजार नहीं है। इरशाद होता है हाँ खलील बंदे मेरे शुक्रगुजार। तो क्या इस तरह से किसी की बात का गलबा पा जाना दलील हक है? किसी की बात का पूरा हो जाना कि हम तबाह कर देंगे, हम ताराज कर देंगे, हम लूट लेंगे, हम जला देंगे, हम इस खानदान को जेरे जमीन कर देंगे, और अगर वो खानदान ये कहे कि हाँ तुम जो कह रहे हो सच, हम सब्र करेंगे, हम मुसीबत झेलेंगे, तो क्या ऐसा कहना शिकस्त है? शिकस्त है तो पहला शिकस्त खाने वाला तो वो है। जिदु अक्सर हम शाकिरीन, तू इनकी अक्सरियत को शुक्रगुजार नहीं पा। जाते वाजिब ने कहा कलील मिन इबादी शुक्र, बहुत कलील बंदे हैं मेरे शुक्रगुजार, बहुत कलील बंदे हैं। अब वो कलील कितने हैं मैं कैसे बतलाऊं? गिनती कुरान में आ गई, गिनती कुरान में आ गई कि मेरे शुक्रगुजार बंदे कौन कौन हैं। तो ऐसी मंजिल अगर ये शिकस्त नहीं है तो फिर आकर ये क्या सूरत, क्या वाकई खुदा यही चाहता था कि अक्सरियत गुमराह हो? यहां से और यही है वो मसला जिसको कजा कदर इलाही का मसला कहते हैं। क्या खुदा यही चाहता था कि अक्सरियत गुमराह हो, अक्सरियत गुमराह रहे? क्या खुदा यही चाहता था कि शैतान गलबा पाए? क्या खुदा की मशीयत यही थी कि उसकी मासियत आम तौर पे की जाए? क्या खुदा की मर्जी यही थी कि गिने चुने बंदे रहे हक पर नजर आए? अगर यही मर्जी थी उसकी, यही मंशा था, तो जबर ही जबर है, जबर ही जबर है। और यही वजह है कि अक्सरियत को उसी सिरात के मुस्तकीम पर बैठने वाले ने यही धोखा दे दिया कि उसी की मर्जी से ये कर रहा हूं। धोखा वो यही है कि जो कुछ कर रहा हूं उसी की मर्जी से, कि वो अगर चाहता तो मैं सजदा न करता, वो नहीं चाह मैंने फैसला नहीं किया, वो अगर चाहता तो क्या मैं अक्सरियत को गुमराह कर सकता? वो नहीं चाह, जब वो नहीं चाहता है तो उसकी मशीयत के आगे किसकी मजाल है जो सरदारी करे? धोखा ये दे गया तो धोखा बेदीनों को उसने नहीं दिया। दीनदारों को दिया, खरका सालूस के पहनने वालों को दिया, और फिर उन लोगों को धोखा
दे दिया कि जो दुनिया को छोड़ के कहीं तन्हाई में अपनी जिंदगी बसर करना चाहते थे कि ये दुनिया बुरा मुकाम है, उनको धोखा दे दिया ये कह के कि कुछ न कहो, नेकोपत सब उसी की मर्जी है, वो जो चाहे कर देता है, इसलिए किसी को बुरा न कहो, किसी को बुरा न कहो, यहां तक कि शैतान को भी बुरा न कहो। जाहिर है कि अब यह बुरा कहने न कहने की बात नहीं है, इल्मी मसला है, इसलिए देखना क्या वाकई ऐसा है, क्या वाकई उसने यह चाहा कि अक्सरियत गुमराह हो। यही वो मंजिल है कि जहां हम अक्सर हम ला यूमिनून की तफसीर करते हुए ये चंद जुमले आपके आज हवाले कर रहे हैं ताकि ये गुफ्तगू जारी रहे और ये सिलसिला फिक्र का निहायत अहम है, आप उसको महफूज कर सकें। तो अब बात सिर्फ इतनी है कि कमी क्या थी, खालिक ने खिलकत में कमी क्या रखी। पहले ये सब कुछ उसी का अता किया हुआ है ना, कल जैसा कि अर्ज कर रहा था, जान उसी की दी हुई, हयात उसी की खल्क की हुई, हरकत उसी का अतिया, ये जिंदगी उसी का हुक्म, सारी चीजें उसी के अताया, और उसके बाद फिर हिदायत की दौलत, उसी की खल्क की हुई, हरकत उसी का अतिया, ये जिंदगी उसी का हुक्म, सारी चीजें उसी के अताया, और उसके बाद फिर हिदायत की दौलत, अंबिया का आना, रसूलों का आना, फिर ऐलान हक कि देखो हक ये है, बातिल ये है, नेक ये है, बद ये है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये खबीस है, ये तैयब है, ये हलाल है, ये हराम है, ये खैर है, ये शर है, यानी सारी तफसील दे दी और दे के जानवर नहीं बनाया, अक्ल की दौलत और कहा कि अक्ल दे रहे हैं, अक्ल भी साथ साथ रहे कि खुद जानोगे बुरा क्या है और अच्छा क्या है, यानी हिदायतें खत्म। हुज्जतों को दो तरह से तकसीम किया, एक हुज्जत जाहिरी, एक हुज्जत बातिनी। हुज्जत जाहिरी रसूल को करार दिया, हुज्जत बातिनी अकल को ठहराया और कहा कि ये दोनों सिलसिले साथ साथ रहेंगे, नबूवत अकल से नहीं हटेगी, अकल को नबूवत से नहीं हटना चाहिए, और इस तरह से हिदायतें मुकम्मल हुई, हिदायतें मुकम्मल हुई। अब इल्म इलाही ये है, इल्म इलाही ये है कि मैं आदम को बनाऊंगा, इल्म इलाही ये है कि मैं आदम को जमीन पर भेजूंगा, इल्म इलाही ये है कि मैं आदम के सिलसिले में इंसानियत की तबलीग के लिए रसूलों को भेजूंगा, इल्म इलाही ये है कि शैतान बहकाएगा, इल्म इलाही ये है कि ये कशमकश कयामत तक जारी रहेगी और इस पैकार का अंजाम कयामत में जाहिर होगा, ये इल्म इलाही है, ये इल्म इलाही है। अब इल्म है, इल्म के नीचे मशीयत है, इल्म ये है, मशीयत ये है, यानी चाहा, मशीयत के नीचे है इरादा, इरादे के साथ है कदर छिपाना, कदर के बाद है कदा यानी हुक्म देना, जहां हुक्म दिया अमजा यानी फैसला हो गया। तो अब इल्म, मशीयत, इरादा, कजा, कदर, कजा, ये पांच मंजिलों के बाद उसका हुक्म जारी व सारी होता है। इल्म इलाही में ये है, इल्म इलाही में ये है कि मैं हुक्म दूंगा,
علم الہی میں یہ ہے کہ یہ سجدے سے انکار کرے گا. علم الہی میں یہ ہے کہ میں حکم دوں گا سجدے کا. علم الہی میں یہ ہے کہ یہ سجدے سے انکار کرے گا. قدرت الہی میں ممکن ہے کہ اگر انکار کرے تو گردن پکڑ لوں, جھکا دوں, سجدہ کر. مگر مشیت الہی میں یہ ہے کہ نہیں چاہتا کہ جبر ہو. یہ ڈٹرمنیشن کا خوف ہمیشہ دل سے نکل جائے کہ دنیا ڈٹرمنڈ ہے, پری ڈیسٹینڈ ہے, پری ڈیٹرمنیشن ہے. یہ سب باتیں غلط ہیں. عقل کی دنیا اس کو نہیں مانتی. مذہب آواز دے رہا ہے. علم الہی میں تفصیل ہے. علم الہی میں تفصیل ہے. صبح سے شام تک آپ کی تفصیل. یہ بھی ہے کہ حق ہم نے بتلا دیا, مگر عدل کا تقاضا یہ ہے, عدل کا تقاضا یہ ہے کہ جبر نہ ہو. ہاں, جس کو تم جبر سمجھ رہے ہو وہ عدل نہیں ہے. جس کو تم جبر سمجھ رہے ہو کہ یہ تو اس کا حکم تھا, یہ تو اس کا حکم تھا. نہیں, اس کا حکم تھا تو یہ تھا کہ سجدہ کر. مگر چاہا یہ کہ اگر منہ موڑ رہا ہے جان بوجھ کر تو گردن نہیں پکڑیں گے, مجبور نہیں کریں گے اس کو, اس کے ہاتھ پہ چھوڑیں گے. ہم مجبور نہیں ہیں, ہم قادر ہیں. ہم قادر ہیں, ہم مجبور نہیں کریں گے. ہم جب چاہے, جہاں چاہے, جس متمرد سرکش کو چاہیں ہم اس کی گردن پکڑ لیں, فرعون کو مسلم بنا دیں, نمرود کو مومن بنا دیں, حامان کو عارف بنا دیں, شداد کو متقی بنا دیں, ہمارے اختیار میں. مگر کیوں بنائے؟ کیوں بنائے؟ موسیٰ کو مومن بنا کے, فرعون کو مومن بنا کے موسیٰ کا حق چھین لے؟ نمرود کو متقی بنا کے ابراہیم کو درجے سے ہٹا دے؟ ابو جہل کو اسلام دے کے محمد کو اپنی منزل سے ہٹا دے؟ نہیں, ہم نے ساری چیزیں بتلا دی, علم دیا, آواز دیے, ہوش دیے, آنکھیں دیں, کان عطا کیے, اس کو ہوا سے باطنی دیے, عقل جیسی دولت دی, رسولوں کو بھیجا, ڈرایا, باپ دادا کو ڈرایا, سلسلے سے ڈراتے ہوئے آئے. مانے وہ اپنے لیے مانے, نہ مانے تو کہ ہم کو ڈراتا ہے. اکثریت کو لے کے مخالفت کریں گے, لے جاؤ اکثریت کو. بحث میں نے چھیڑ دی. بڑی اہم بحث ہے. یاد رکھیے, بہت یاد رکھیے. وہ یہ کہ ایک اصول کافی میں حدیث آئی تھی, ایک اصول کافی میں حدیث آئی تھی, اور اس نے بہت بڑے علماء کو پریشان کر دیا تھا. وہ حدیث یہ تھی کہ اللہ نے حکم دیا ابلیس کو کہ سجدہ کرے آدم, اور نہ چاہا کہ سجدہ کرے. یہ الفاظ ہیں حدیث. حکم دیا سجدہ کرے. دیکھیے حکم میں اور چاہنے میں کیا فرق ہے. علماء پریشان کہا, دیکھیے اس نے نہیں چاہا, جب وہ نہیں چاہتا ہے تو کیسے ہوتا ہے؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ حکم دیا کہ سجدہ کرے اور نہ چاہا کہ سجدہ کرے. تو میں یہی بتلا رہا تھا کہ حکم دیا کہ سجدہ کرے.
और जब ये देखा कि ये अपनी गलत हुज्जत से, गलत इस्तदलाल से और अपने दियानत के रास्ते से हटकर इस्तदलाल कायम कर रहा है माबूद के मुकाबले कि मुझे आग से पैदा किया, उसको मिट्टी से पैदा किया, मैं उस पर फजीलत रखता हूं, मैं सजदा नहीं करूं, तो नफ्स शैतान अगर मुतमर्रिद हो जाए तो अब ये जुमला के नचाहा के सजदा करे उसकी तफसीर ये है कि नचाहा के बागी को वापस ले। सिर्फ इतनी सी बात, हुक्म दिया के सजदा करे, नचाहा के सजदा हो, यानी नचाहा के इसकी बगावत को मैं अपनी कुदरत से कुचल दूं, नचाहा के बागी को वापस लूं, बल्कि जो मुझसे मुंह मोड़ के जाए मैं यही चाहूंगा कि जाए। तो अब उसके माना क्या हुए कि हां हिदायत की और चाहा के गुमराह हो जाए। मेरे लफ्जों पर बहुत गौर कीजिए, मंतकी बहस है, यानी जो उसके हुक्म की तामील न करे और गुमराही में रहे तो उसका उस बंदे को गुमराही में छोड़ देना वो यही चाहता है कि रहे गुमराही में। क्यों मेरे हुक्म की तामील नहीं थी, यानी हम अपनी कुदरत का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम अपनी ताकत का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम यजीद को दोस्त हुसैन का नहीं बनने देंगे। नहीं बनने देंगे यानी अपने इख्तियार को इस्तेमाल नहीं करेंगे, वरना हम शाम के तख्ते को उलट सकते हैं। हम नहीं चाहते, हम नहीं चाहते, हमसे कौन पूछने वाला है कि क्यों नहीं चाहते, कि हम ये बहस करेंगे, हम ये बहस करेंगे कि तूने क्यों नहीं चाहा, अभी बहस करें तूने क्यों नहीं चाहा, मगर हम नहीं चाहते। अरे हम इतना नहीं चाहते कि मैं जो शाक रसूल, जो रसूल से बिगड़ के जाए, मिन बाद मा तबयन लहुल हुदा, हिदायतों के आ जाने के बाद, मैं जो शाक रसूल मिन बाद मा तबयन लहुल हुदा, जो हिदायतों के आ जाने के बाद रसूल से बिगड़ कर जाए, नुवल्लही मा तवल्ला, जिधर मुंह मोड़ के जाता है हम उसको जाने देते हैं, जा जा, रसूल से बिगड़ के जा रहा है हम जबर से वापस नहीं लाते, हम नहीं लाते, यानी उसके माने हम चाहते हैं कि जाए, इसलिए नहीं चाहते कि यही हमारी मर्जी थी, बल्कि इसलिए चाहते कि हमारा अदल बाकी रहे, क्या मुंह मोड़ के जा रहा है जबर क्यों करें। शैतान ने सजदा नहीं किया, हमने जबर नहीं किया, वरना हमारी कुदरत से बाहर जाता, गर्दन रख मोड़ के रखते, वहीं तबाह कर दे, जला दे, खाक कर, मगर हमारी कुदरत चुप थी, कुदरत चुप थी और हमने उसको उसके हाल पर छोड़ दिया। ये उसके हाल पर छोड़ना हमारा चाहना है, हमने ये चाहा कि उसको उसके हाल पर छोड़ दिया जाए, हमने ये चाहा कि अबू जहल को उसके हाल पर छोड़ दिया जाए, हमने ये चाहा कि नमरूद को उसके हाल पर छोड़ दिया जाए, हमने ये चाहा कि फिरौन को उसके हाल पर छोड़ दिया। मालिक क्यों चाहा, मालिक तूने क्यों चाहा, और फिर अक्सरियत के लिए क्यों चाहा, ये आखिरी जुमला, कल तकरीर जारी रहेगी। मालिक अक्सरियत के लिए, वो अक्सर हुम ला यूमिनून,
तूने अक्सरियत के लिए क्यों चाहा कि ये बेईमान रहे? फकत इसलिए कि ये करोड़ों की अक्सरियत बेईमान होकर एक के ईमान को जाहिर करे। एक के ईमान को जाहिर करे ताकि हम वजन बतला सके। एक के ईमान का वजन क्या होता है? ज़ल्बतु अली जिन्नी होता है। ملت کو متحد فرماؤ، تعجیل فرماؤ،